हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सब भी अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका मेरे एक और नई वीडियो और मेरे चैनल अनिता खुयाल ब्लॉग्स पहाड़ी किचन। तो 7 बज चुके हैं और मैंने नाश्ता बना लिया और बच्चे कर हैं स्कूल की तैयारी। और आज बच्चे हो के हैं बहुत परेशान और बच्चे हो गए स्कूल के लिए तैयार। और आज मैं ना थोड़ा चिंतित लग रही भाई। सुने ना, बोल देना स्कूल में, क्योंकि इनकी ना आज की ये ड्रेस गीली है, ट्रैक सूट। तो बच्चे ये वाली ड्रेस लेंगे, ग्रे वाली। तो सुने ना, बोल देना टीचरों को, ठीक है, कि सर हमारे ड्रेस गीली थी, क्योंकि कल बारिश लगी तो कहाँ से सूखना था। ठीक है, बोल देना। हाँ हाँ, ठीक है अंशु। हाँ, जाओ आराम से जाओ, स्कूल देख के डर लग रहा है। जाओ, कुछ नहीं होता, जा, कुछ नहीं, क्या करना, जा। मैं तो अभी आई दूध लेके, जा। तो मेरी तैयारी हो गई है भाभी लोगों के यहाँ पे जाने की। और आज आसमान साफ़ है, कल तो इतनी बारिश लगी ना, और आज अच्छी सी धूप खिल रही है। आसमान साफ लग रहा है, एक भी बादल नहीं। मैं और भाभी जा रहे हैं आज भाभी के बुआ के यहाँ, शुक्लापुर में। हमने कहा चलो घूम घाम के भी आते हैं, आज मौसम भी ठीक है भाभी? हाँ, मौसम बहुत धूप लगी है आज। तो हम पहुंच गए हैं शुक्लापुर में। और यहाँ से ना शुक्लापुर का व्यू कितना अच्छा लग रहा। और यहाँ पे लोगों ने चारों तरफ खेतों में गेहूँ बो रखे, कितने सारे गेहूँ बो रखे, यहाँ से वो उधर तक। भाभी क्या बना रहे हो? खटाई बना रही हूँ। नींबू की? नींबू, संतरे, नमक, घर का नमक, पहाड़ी नमक। धूप में खटाई का मजा है। आज धूप लग गई, 2 दिन से बारिश थी। हाँ, अब बनाते हैं खतरनाक वाली खटाई। ए बाबा, नींबू से तो मुँह में पानी आ रहा। भाभी के हाथ की आज खटाई। तो हमने माल्टे छिलके इनके कर दिए हमने छोटे छोटे पीस। और अब भाभी इसमें मिला रही है पहाड़ी नमक, और इसमें हमने चीनी भी मिलाई। और अब बनेगी खट्टी मीठी खटाई। तो यहाँ पे भाभी खटाई को बांटने बैठ गई, सबको देने बैठ गई। और खटाई इतनी टेस्टी हो रही, मज़ा आ गया खटाई खा के। लग रही खटाई अच्छी, वही अच्छी की बहुत अच्छी। बीज जाने हमरा तू खा दो, बीज बड़े होना खटाई पचाउण का बीज होना। तो खटाई खा के अब हो गई हमारी घर की तैयारी। मैं और भाभी जा रहे हैं अब। और खटाई खा के इतने मज़ा आया ना, भाभी ने इतना खतरनाक खटाई बनाई, खतरनाक। हाँ, भाभी के हाथों में जादू है भाई। तो 1:30 बज चुका है और मैं भी पहुंच गई हूँ घर में। और बच्चों का था आज हाफ डे, तो वो भी आ गए हैं घर। सुना ना, हाफ डे था आज, मैं तो भूल गई। ये देखो कैसे लेट गया, बेडशीट क्यों नहीं बिछाई इसमें, बस टीवी देखो। सुना ना, खाने भी बना के रख दिया। यहाँ पे मूली गाजर काट के दाल भी बना दी। तो यहाँ तो सुना है राजमा की दाल और भात भी बना दिया। अब तैयारी हो गई है खाना खाने की। और आज बच्चों की छुट्टी जल्दी होगी तो बच्चों ने बनाया खाना। तो आज की शेफ थी सुनैना। और अंशु कैसे बना रखा है सुनैना खाना? ठीक है, राजमा चावल है। अच्छा।
तो खाना पीना हो चुका है और हमने कुछ सामान ऑनलाइन ऑर्डर किया था, तो यहाँ पे ये पार्सल आ गया है और अब करेंगे हम इसकी अनबॉक्सिंग। सामान आ रखा है, इसकी अनबॉक्सिंग अंशुल करेगा। तो अंशुल देख तो क्या है इसके अंदर, मेरे को भी बताना ढंग से। कितने लगा के उठ रहे अंशुल, क्या है ये? K9 वायरलेस माइक। तो अंशुल खोल दो, क्या क्या है इसके अंदर, देखते हैं। ये माइक है, दो हैं, एक दो, अच्छा ये दो माइक हैं। और भी है इसमें, क्या है और इससे फ़ोन को कनेक्ट करते हैं। अच्छा, और क्या है? अच्छा, चार्जर वगैरह भी रहता है इसका? इससे ऐसे पढ़ सकते हैं कुछ भी। अच्छा, ये क्या है? चार्ज करने वाला इसका। अच्छा, ये इसका चार्जर अलग ही मिलता है इसको चार्ज करने के लिए। सी टाइप का चार्जर है वो। तो अंशुल हम इसको कैसे लगाएंगे? अच्छा, यहाँ पे लगाएंगे, कैसे लगाएंगे? छोड़ तो लगा के दिखा तो। अच्छा, फ़ोन पे कनेक्ट करके तब ऐसे लगाएंगे हम। ठीक है यार, ये तो बढ़िया हुआ यार। चलो, अब दूसरा कहाँ लगाएंगे? दोनों जगह, एक इधर की साइड एक इधर की साइड? दोनों को एक साथ भी यूज़ कर सकते हैं, एक को एक साथ भी। अच्छा, चलो बढ़िया। और भी है इसके साथ, और क्या है? और कुछ नहीं, इतना ही है। चलो ठीक है, तो चल फिर कर ले, बंद कर ले, फिर मुझे सिखाना है हाँ कैसे करना है इसे, ठीक है? फ़ोन से एक बार यूज़ करते हैं सब। चलो तब ठीक है। तो अब हम माइक को यूज़ करके दिखाते हैं आप लोगों को कैसे आती है आवाज़ माइक की। मैंने माइक यहाँ पे लगा दिया और अब देखते हैं आवाज़ क्या चेंज आती है कि नहीं है, आवाज़ में कितना फ़र्क पड़ता है। तो आप लोग कमेंट करना कि मेरी आवाज़ पहले से अच्छी आ रही या कैसे आ रही। अगर आवाज़ अच्छी आएगी तो मैं माइक की यूज करूँगी। तो 5 बज चुके हैं और मैं आ गई हूँ ग्राउंड में घूमने के लिए और यहाँ पे सब लगे हैं घूमने पे। तो यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं फुटबॉल, कोई खेल रहा वॉलीबॉल और कोई कर रहा है यहाँ पे स्कूटी की प्रैक्टिस। तो अब तैयारी होगी मेरी घर जाने की, अंधेरा भी बैठ गया होने। तो मैं आ गई हूँ दुकान में और यहाँ से मुझे कुछ सामान खरीदना है, चूड़ी वगैरह। तो मैं आई थी यहाँ पे चूड़ियाँ खरीदने, पर मुझे उस कलर की चूड़ियाँ नहीं मिली यहाँ पे कि जिस कलर की मुझे चाहिए थी। एक येलो की चाहिए थी, एक रेड कलर की चूड़ी चाहिए थी। तो देखते हैं अब कब तक आते हैं चूड़ियाँ। तो मैं आ गई हूँ सामान लेके और बच्चे कर रहे हैं यहाँ पे पढ़ाई, वैसे ही चाय पी रहे। और अब मेरी तैयारी है खाना बनाने की, तो बच्चे पढ़ाई करते रहेंगे और मैं खाना बनाऊंगी। तो अब तैयारी होगी है मेरी सब्जी बनाने की और सब्जी बना रही हूँ मैं आज आलू शिमला मिर्च की। तो अब बनाती हूँ मैं फटाफट सब्जी। तो खाना बन के तैयार हो चुका है और अब हो गई है हमारी खाना खाने की तैयारी और बच्चे भी बैठ गए यहाँ पे लाइन से। अंशुल कैमरे में आने के लिए वहाँ गिर गया था। अंशुल क्या कर रहा है ऐसे? तू तो गिर आना नीचे वहीं पे। अरे नहीं, हाँ, वो रिएक्शन होता है। तो आलू मिर्च की सब्जी बना रखी और रोटी और दूध भी मैंने गरम कर दिया। तो अब खाते हैं खाना। अंशुल बोला मम्मी जल्दी जल्दी खाना दो, भूख लगी है।
तो आप खाते हैं खाना, और इसी के साथ मैं अपने वीडियो को भी यहीं पर एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे अगली कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।